أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का जो हमारा वीडियो है वो सर्किट मेकर 3 के मदरबोर्ड को किस तरह से आपने निकालना और पेयर करना है इसके मतलब है। तो चलो चलते हैं वीडियो की तरफ। वीडियो की तरफ जाने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें और बेल वाले निशान को प्रेस करें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। आपको रिपेयरिंग के मतलब किसी किस्म का सवाल हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में जाकर हमसे रब्ता कर सकते हैं। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले जो इसके नीचे के स्क्रू हैं उनको निकालना है। उसके बाद ये ऊपर कवर के स्क्रू लगे हुए हैं, ये वाले कवर, ये स्क्रू, इनको आपने रिमूव करना है। उसके बाद फिर क्या करना है, ये ऊपर जो पट्टी लगी हुई है इसको निकालना है और उसके बाद फिर इसके जो लॉक है प्लास्टिक है इसको प्रेस करके इसको निकालना है। ये जो है फ्लैट स्क्रू ड्राइवर की मदद से आपने इसको प्रेस करना है और ये लॉक इस तरह से जो है निकल जाएंगे। उसके बाद आपने ये कवर रिमूव कर लेना है। कवर को रिमूव करने के बाद इस तरह से आपने ये कवर रिमूव करना है और यहाँ से इसके जो स्क्रू हैं वो रिमूव करने हैं। स्क्रूओं को रिमूव करने के बाद फिर आपने इसका जो है इस तरह से आपने इसका जो मदरबोर्ड है उसको रिमूव कर लेना है। फिर आपने जो है इसको इसी तरह से बंद करना है। पहले मदरबोर्ड के स्क्रू लगाने हैं, उसके बाद इसके जो ऊपर जो कवर लगा हुआ है इसके स्क्रू लगाने हैं। कवर के स्क्रू लगाने के बाद फिर आपने इस तरीके से आप जो है इसका मदरबोर्ड को निकाल सकते हैं। ये जो ऊपर स्क्रू लगे हुए हैं इनको आपने निकालना है। फिर आप जो है इसका जो कवर है उसको रिमूव कर सकते हैं। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो इसको आप लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह हम फिर नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए हमें इजाज़त दें। ओके, अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।